نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم حاضرین گزشتہ سے پہلے والے ہفتے میں عقیدے کے درس کا افتتاحی پروگرام ہوا اور اس افتتاحی پروگرام میں بطور تمہید اور تقریب ذہنی کے علم کی عمومی اہمیت اور ضرورت پر روشنی ڈالنے کی کوشش کی گئی اور عمومی علم کی اہمیت کے بعد خاص طور سے علم عقیدہ کی اہمیت و ضرورت پر توجہ دلانے کی کوشش کی گئی اس بارے میں قرآن و حدیث کے بعض نصوص سلف کے بعض اقوال کا بھی تذکرہ کیا گیا کہ خاص طور سے علم العقیدہ ہر مسلمان مرد اور عورت کی بنیادی ضرورت ہے عقیدے سے متعلق وہ بنیادی امور جسے اختیار کرنا ہر مسلمان کو حکم دیا گیا ہے ہر مسلمان کے لیے ضروری قرار دیا گیا ہے شریعت میں اس کا جاننا ظاہر سی بات ہے کہ جب ہمارے لیے اس پر عمل کرنا اسے ماننا اور اس کے مطابق زندگی گزارنا ضروری ہے تو سب سے پہلے اس کا جاننا بھی ضروری ہے لہٰذا اس تمہید کے بعد میں اصل کتاب کی طرف آتا ہوں کتاب جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں بریق الجمان اس کا بھی تھوڑا سا تعارف کیا گیا تھا اس میں عقیدے اور ایمان کی اصل بحث شروع کرنے سے پہلے صاحب کتاب نے عنوان دیا ہے مدخل لدراسۃ العقیدۃ الاسلامیہ اسلامی عقیدے کو پڑھنے کے لیے داخل ہونے کا راستہ یا آسان لفظوں میں کہیں اسلامی عقیدے کو پڑھنے کا دروازہ ہم جو عقیدہ پڑھنے جا رہے ہیں اس سے متعلق کچھ بنیادی باتیں جاننا ضروری ہے علمی اعتبار سے اور یہ دراصل عقیدے سے متعلق اس کا معنی اور مفہوم اور اس کے بعض اصول ہیں جسے صاحب کتاب نے عوامی اعتبار سے بہت ہی آسان اور ہلکے انداز میں اختصار کے ساتھ ذکر کیا ہے ان میں جو نکات بیان کیے گئے ہیں وہ عام طور سے موٹی کتابوں میں آپ کو تفصیلی بحث کی شکل میں ملے گے سب سے پہلے عقیدے کی تعریف کی کہ لفظ عقیدہ جو ہم استعمال کرتے ہیں اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہتے کسے ہیں عقیدہ عقیدہ یہ عربی زبان میں فعیلہ کے وزن میں ہے جو وزن پر ہے جو مفعول کے معنی میں ہوتا ہے مفعول آپ لوگ ہم لوگ بہت سے الفاظ اس وزن پر استعمال کرتے ہیں اردو میں جیسے مقتول قتل کیا گیا مامور حکم دیا گیا مجروح جسے زخمی کیا گیا ہو تو اسی طریقے سے یہ ہے مفعول عقیدہ اے معقود معقود کے معنی میں ہے جس کا معنی ہوتا ہے جس پر دل نے کوئی ایسی چیز دل نے کسی چیز کو پختگی سے باندھ دیا گیا ہو المعقود علی القلب جو دل پر باندھ دیا گیا ہو وعظم بالقصد البلیغ اور انتہائی مضبوط عزم کیا گیا ہو دل میں جس چیز کا پختہ ارادہ اور عزم کیا گیا ہو وہ لفظی طور پہ یہ لغوی معنی ہے عقیدے کا اور یہ عقد سے ماخوذ ہے یہ لفظ بھی ہمارے یہاں اردو میں بھی استعمال ہوتا رہتا ہے قرآن مجید میں بھی استعمال ہوا ہے اس کا معنی ہوتا ہے الشد والربط والایثاق والثبوت والاحکام یعنی کسی چیز کو باندھ دینا پختہ بنانا ہاں اور مضبوط کرنا ثابت کرنا یہ عقد کے معنی ہوتے ہیں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان کہ اللہ تبارک و تعالی تمہاری ان قسموں پر مؤاخذہ نہیں کرے گا پکڑ نہیں کرے گا جو
तुम लगो तौर पर तुमने यूं ही कस्में खा ली, लेकिन मुआखजा किन कस्मों पर करेगा? बिमा अक्त तुमुल ऐमान, वो कस्में जिस पर तुमने पुख्तगी से, दिल की पुख्तगी से अमल किया है, यानी पुख्ता तौर पर अंजाम दिया है। तो अक्त तुमुल ऐमान, ये इसका मतलब क्या हुआ? दिल की ताकीद, पुख्ता करना। दिल का पुख्ता करना कैसा? कि आदमी दिल से किसी चीज़ को चाहते हुए मुसम्मम इरादे के साथ इख्तियार किया हो, मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ कि ये बात सही है। मिसाल के तौर पे एक जुमला करो, तो अब मैंने दिल से चाह कर ये कसम खाई है, सूझबूझ के और अमद के साथ, इरादे के साथ, दिल में पुख्तगी के साथ, तो ये कसम अगर हम जानते बूझते गलत खाई है तो अल्लाह ताला इस पर पकड़ करेगा। लेकिन एक कसम वो होती है जिसको लगुल यमीन कहा जाता है, जिसको अल्लाह ताला ने आयत के पहले टुकड़े में करा कहा फरमाया कि ला युआखिदुकुम अल्लाहु बिललग्व फी अयमानिकुम, तो ये लगव यमीन या लगव कसम क्या है? आगे इसका मतलब होता है कि वो कसम, लगव कसम से मुराद वो कसम है जो आदमी की ज़बान पर दिल के इरादे के बग़ैर यूं ही जारी हो जाती है। कुछ लोगों की आदत होती है तकिया कलाम की तरह, अल्लाह की कसम ऐसा, हाँ, तो ये अगर आदतन बग़ैर कसद व इरादे के, दिल के इरादे के अगर कोई कसम खा रहा है ज़बान से बस यूं ही, तो ये अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है कि ये लहव यमीन है, इस पर अल्लाह मुआखज़ा नहीं करेगा। रस्सी को बांधना, इसको भी अक़दुल हब्ल कहते हैं अरबी में, रस्सी बांध देना। हम लोग उर्दू में एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, आमतौर से शादी कार्डों पर होता है, अक़द निकाह, निकाह का बंधन। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो दुआ फरमाई उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िक्र फरमाया, कहा कि रब्बिश्रहली सदरी व यस्सिरली अमरी व हलुल उक़दतम मिन लिसानी, परवरदिगार मेरे सीने को खोल दे, मुझे बातें समझ में आए। शरह सदर का मतलब होता है दिल, मेरी बात, मुझे सारी बातें समझ में आए, हक समझ में आए। व यस्सिरली अमरी, मेरे मामले को मेरे लिए आसान कर ले। व हलुल उक़दतम मिन लिसानी, और मेरी ज़बान में जो बंधन है, गिरा है, उसे खोल दे। उकदा बंधन का तर्जुमा कर रहे हैं, जो असल में ज़बान में उकदा है मतलब लुकनत है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बचपन में वो फिरौन के इम्तिहान में आग अपने मुंह में रख ली थी, इसकी वजह से आपकी ज़बान जो है थोड़ी जल गई थी, और उसके बाद से ज़बान में लुकनत थी, तो बोलने में वो अल्फाज साफ़ नहीं निकलते थे। इसीलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जब नबूवत दी जाने लगी, कुरान मजीद में जिक्र है, तो हज़रत मूसा ने अपने भाई हारून के लिए भी नबूवत का मुतालबा किया और उसकी वजह भी बयान की। हज़रत मूसा का जुमला नकल किया कुरान ने, कहा कि हुआ अफसहु मिन्नी लिसानन, कि हज़रत हारून मुझसे ज़्यादा ज़बान में साफ़ हैं, साफ़ बात करते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी ज़बान की लुकनत की वजह से ये बात कह रहे हैं। तो इसमें उकदा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, सूरह फलक में है, जो अल्लाह तबारक व तआला ने हमको दुआ सिखाई है रब्बुल रब्बिल फलक में, व मिन शर्रिन नफ्फासात फिल उक़द, और उन फूकने वालियों के शर से मैं तेरी पनाह में आता हूँ परवरदिगार रब्बुल फलक, जो गिरहों में फूक मारने वाली है। उक़द उक़दतुन की जमा है, इसको उक़दा कहते हैं कि जब रस्सी को बांध कर, हम जिसको गांठ कहते हैं, बंधन या गांठ, तो जो गांठ लगाकर, गिरह लगाकर उस पर फूंक मारने वालियाँ हैं, उससे तू हमको उससे पनाह में ले आ। इस तरह और भी कुरान और हदीस में इस लफ्ज़ का लोगों एतबार के माने का एतबार करके कई जगहों पर इस्तेमाल हुआ है। अलखैर माकूदुन फ़ी नवासी अलखैर इला यौमिल क़ियामा, बुखारी मुस्लिम की हदीस है कि घोड़े की पेशानी में क़यामत तक खैर बंधी हुई है, माल गनीमत और बरकत घोड़े की पेशानी में बंधी हुई है। माकूद का लफ्ज़ है यही अक़द से, तो अकीदा बमाना माकूद, दिल के वो का वो इरादा जिस पर दिल ने पुख्तगी इख्तियार कर ली, अज़्म मुसम्मम कर लिया, दिल ने ठान लिया, और इसी से रस्सी का बांधना वगैरह है। रस्सी के बांधने को अरबी में अक़दुल हबल कहेंगे और खोलने को हलुल हबल कहेंगे। अब इस्तेलाह में ये तो लुग़वी माना हुआ ज़बान में डिक्शनरी में, इस्तेलाह में जब हम अकीदे के लफ्ज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या होता है? इस्तेलाह आम में कहते हैं अल ईमानुल जाज़िम वल हुक्मुल क़ाति अल्लज़ी ला यततर्रक़ु इलैहि शक्कु फिल लदल मुतक़िद, के अकीदा कहते हैं ईमान जाज़िम और क़तई फ़ैसला। ईमान जाज़िम यानी पुख्ता यकीन, ईमान का माना होता है यकीन करना, तस्दीक करना लफ्ज़ी एतबार से, तो पुख्ता तरीके से किसी चीज़ की तस्दीक करना, आप कह रहे हैं कि ऐसा ही है, तो दिल से पुख्तगी के साथ आप मान रहे हैं। अकीदे का माना यह हुआ कि अल ईमानुल जाज़िम वल हुक्मुल क़ाति, ईमान जाज़िम यानी पुख्ता यकीन
और कतई फैसला जिसमें अकीदा रखने वाले के नज़दीक शक की कोई गुंजाइश ना हो, जिस बात में आपको और हमको शक हो कि ऐसा है या नहीं है उसको अकीदा नहीं बोलेंगे, जिस पर यकीन है कि ऐसा ही है, हमारे दिल में कोई शक शुबा नहीं है, कोई तरद्दुद नहीं है, झिझक नहीं है कि नहीं ऐसा ही है, इसको अकीदा कहेंगे। आम माना में अकीदे का यही मफहूम होता है, लेकिन एक अकीदे का जो लफ्ज़ हम इस्तेलाहे आम में इस्तेमाल करते हैं ये माना देता है। अब इसमें सही अकीदा भी हो सकता है, गलत अकीदा भी हो सकता है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो दलाइल से साबित हैं। आज हम देख रहे हैं मुसलमान हम और आप जो मानते हैं कुरान व हदीस की बुनियाद पर जिन चीज़ों पर यकीन रखते हैं वो सही अकीदा है, और जिस पर कोई दलील नहीं है, झूठी अकीदतों, किस्से कहानियों और झूठी रिवायतों की बुनियाद पर कुछ लोगों ने कोई चीज़ इख्तियार कर ली है तो वो अकीदा ज़रूर है लेकिन वो सही अकीदा नहीं है। तो वो चीज़ जिस पर आदमी यकीन कर रहा है वो सही भी हो सकती है और गलत भी हो सकती है। सही कब होगी? जब दलाइल सही है उसका इस बात करें। अब इस अकीदे का माना, इस माना में अकीदे का लफ्ज़ जो आम मुस्तलह में उलमा के नज़दीक या हमारे दरमियान मुसलमानों में जो इस्तेमाल होता है, तो इससे मुराद क्या होता है? जब हम कहते हैं कि हम अकीदा पढ़ रहे हैं या ये अकीदे की किताब है, तो इस यहाँ अकीदे का मतलब क्या होता है? तो आम मुस्लिम उलमाए मुस्लिमीन की दिरासात में अकीदे का माना होता है कि वो मबाहिस, वो बहसें जो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से, उसके वजूद से कि वो मौजूद है, उसकी रुबूबियत से कि वही रब है, उसके रुबूबियत के जो काम हैं, उलूहियत यानि हम ला इलाहा जो कहते हैं, इलाह उसका इलाह होना, माबूद होना, उसका इबादत के लायक अकेले उसी का होना, तो उसकी उलूहियत से मुतालिक, उसके नामों और सिफात से मुतालिक और बहस करता हूँ। वो इल्म या वो बात वो जो अल्लाह तबारक व तआला की वजूद, उसकी ज़ात, उसकी सिफात, उसके नाम, रुबूबियत और उलूहियत से मुतालिक जो इल्म बहस करे या जिससे मुतालिक हम दिरासात करें, पढ़ाई करें। इसी तरह अल्लाह के बाद फरिश्तों पर ईमान, किताबों पर ईमान, अल्लाह की किताबों पर, अल्लाह के रसूलों पर ईमान, आखिरत के दिन पर ईमान, तकदीर के भले बुरे पर ईमान, और हर वो चीज़ जिसके बारे में जो शरीयत में उसूल दीन से मुतालिक आई है। इन छः चीज़ों को जो अकीदे की बुनियाद है, और हम इस किताब में इन छः चीज़ों से मुतालिक कुछ तफसीलात पढ़ेंगे और उनसे मुतालिका उमूर पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। तो इनके अलावा ऐसी चीज़ें जो गैब की कुरान और हदीस में आई हैं, हाँ, जिसका ताल्लुक उसूल दीन से है, उसूल दीन अकीदे ही को कहा जाता है, दीन की बुनियादें, दिल की जड़ें, उसूल असल की जमा है यानी जड़, इसके मुकाबले में शाख और फरा होती है। तो उसूल दीन यानी शरीयत की बुनियादें, अगर ये उसूल ना हो तो अहकाम को इसके मुकाबले में शाख कहा गया है, उसकी कोई हैसियत नहीं होगी। जड़ अगर ना हो, जड़ कट जाए तो शाखें और तनों की क्या हैसियत है? तो उसूल दीन से मुतालिक जितने मबाहिस हैं वो इस अकीदे में आते हैं। इसी तरह गैब के उमूर, गैब की खबरें, जो भी हमारे लिए गैब है। अब ये एक अलग बहस है कि गैब का मामला कभी कभी हर एक के लिए यकसा नहीं होता। जैसे आज हम और आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई मुजज़ात जो कुरान और हदीस में साबित हैं उसको मान रहे हैं, वो हमारे लिए गैब है। लेकिन बाद सहाबा कराम जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मौजूद थे, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बज़ाते खुद देखा था। तो नबी का वजूद, वजूद के एतबार से और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ रखने वाली कई चीज़ें सहाबा कराम के लिए गैब नहीं थी, हमारे और आपके लिए गैब है। आपने इशारा किया, चाँद के दो टुकड़े हो गए, ये मौजज़ा उस दौर के लोगों ने देखा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने देखा, ये उनके लिए अयान था, देखना हाजिर की चीज़ थी, हमारे और आपके लिए गैब है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले के जो रसूल हैं, हमारे लिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, सहाबा के लिए गैब है। लेकिन नबी जिस ज़माने में वो मौजूद थे, उनके जो उम्मती थे, उनके साथ, उनकी उनको अपनी आँखों से देखा, ये उनके लिए गैब नहीं थे। बहरहाल कुरान और हदीस ने इस तरह कई चीज़ें, कई पहलू हो सकते हैं कि बाज़ एतबार से कुछ चीज़ें गैब होती हैं, बाज़ नहीं। तो अकीदे की ज़्यादातर चीज़ें, अकीदे से मुतालिक ज़्यादातर चीज़ें जिस पर हम और आप ईमान रखते हैं, वो युमिनून बिलगैब के एतबार से गैब में शामिल हैं। कुछ चीज़ें ऐसी हैं
जैसे मैंने सहाबा की ये मिसाल दी कि आपने उन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आपके बाद मोजज़ात को देखा, तो गैब की अकीदे की कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान देखता है या कुछ इंसान देखते हैं, बाज़ चीज़ें हम और आप भी देख सकते हैं। हाँ, तो ऐसी चीज़ें जो दिखाई नहीं देती कुरान और हदीस ने बयान किया वो गैब है, और कुरान और हदीस ने बयान किया हम जब नहीं देखे हैं और उसको मानते हैं कि कुरान और हदीस में, इसी को ईमान बिल गैब कहा जाता है। तो गैब से मुतालिक जितनी भी खबरें हैं कि कब्र में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इस तरह का मामला होगा, मोमिन के साथ फरिश्ते आएंगे जिनकी सिफत है मुनकर और नकीर होना, वो ये सवालात करेंगे, सवालात का जवाब मोमिन ये देगा, काफिर और मुनाफिक ये देंगे, मोमिन का ये मामला होगा, काफिर का ये मामला होगा, हम इसको देख नहीं सकते। जब हम इसको मानते हैं तो ये ईमान बिल गैब हुआ। तो अकीदे में ये बहसें भी आती हैं जो गैब से मुतालिक हैं। इसी तरीके से सलफ़ ने जिन उमूर पर इजमा कर लिया है इन गैब के उमूर में, सलफ़ सहाबा ताबेईन, आगे अभी बहस आ रही है कि सलफ़ और अहले सुन्नत वल जमात किसे कहते हैं, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला का जो भी हुक्म है, फ़ैसला है, हाँ, तकदीर और शरीयत का जो कुछ फ़ैसला है, इन तमाम को मान लेना ये अकीदा है। इनके सामने सरे तस्लीम खम कर देना, दिल से यकीन रखना कि ये अल्लाह का फ़ैसला है, ये हुक्म है, हम इसे मानते हैं। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, अपने की ज़ात के सामने, आपकी तालीमात के सामने इत्तेबा और इक्तिदा के एतबार से अपने आप को पेश कर देना, हवाले कर देना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कुछ साबित है हम उसे मानते हैं, तो ये बुनियादी तौर से मानना ये अकीदे से मुतालिक है। ये एक बात फ़र्क याद रखिए, हमारे यहाँ जैसे कुछ मसाइल आते हैं तो बाज़ लोग मसलक की बुनियाद पर बाज़ हदीसों को रद्द करना चाहते हैं, तो कहते हैं कि क्या ये अमल नहीं करेंगे तो नमाज नहीं होगी क्या, मिसाल के तौर पे समझाने के लिए रफुल यदैन है या नहीं है, ये बहस करते हुए कुछ लोग कहते हैं कि चलो ठीक है हदीसों में है, अगर हम ये नहीं करेंगे तो नमाज नहीं होगी क्या। तो एक चीज़ आप ध्यान में रखिए अच्छी तरीके से उसूल की, कि एक अमल का करना ना करना, कि हम किसी की करना ना करना जो बहस है उसका असल बुनियाद यह है कि आप कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं तो क्यों ऐसा कर रहे हैं। मैं अगर रफुल यदैन को सुन्नत जानता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लम की सुन्नत है और उसके बाद ना करो, तो रसूल की सुन्नत होने के बाद मैं नहीं कर रहा हूँ, वजह क्या है। कभी ऐसी बात है कि जैसे इमाम मालिक का मोंडा उखड़ गया था और रफुल यदैन नहीं कर पाते थे, नियत नहीं बांध पाते थे, तो ये बात समझ में आती है कि उज्र है, कोई बीमार है हाथ नहीं उठा पा रहा है, ज़ख्मी है हाथ, तो ये उज्र समझ में आता है। कभी कभार कहीं कहीं ऐसा हो सकता है कि आप रफुल यदैन करें या किसी सुन्नत पर अमल करें तो फितने का अंदेशा है कि लोग जो है आप पर पील पड़ेंगे, इख्तलाफ़ हो जाएगा, मारपीट हो जाएगी, तो सरदस्त इख्तलाफ़ और बड़े मसले से बचने के लिए छोटे मसले की हिकमतन आदमी कुर्बानी दे देवे। ये मखसूस हालात जो कभी कभी होते हैं, हमेशा नहीं रह सकते, इसमें भी बात समझ में आती है कि यहाँ गुंजाइश निकल सकती है, अल्लाह ताला की छूट हो सकती है, लेकिन अगर ऐसी कोई वजह नहीं है, एक आदमी ये जानते हुए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है इसलिए उसे ना करे कि मेरे मसलक के लोग, मेरे इमाम या फला और फला नहीं करते, तो अब ये अकीदे की बात है कि आप अल्लाह के रसूल सल्लम की सुन्नत को इसलिए नहीं मान रहे कि आपके दिमाग और जहन में कोई दूसरा उसूल है, किसी दूसरी चीज़ को मानना आपने बतौर उसूल इख्तियार कर रखा है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत जो रसूल की है, अकीदे में अगर ये बात आदमी मानेगा कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मानता हूँ, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसकी गवाही देता हूँ, तो अकीदे की बुनियाद पर इंसान का मनहज ये होना चाहिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो भी फ़ैसला है, जो भी आपका हुक्म है, उसकी इत्तेबा और इताअत करे, अपने आप को इत्तेबा और इताअत के साथ रसूल और उसके हुक्म के ताबे बना दे। ये अकीदे की बात हो गई। अब अगर दुनिया के किसी भी मसलक के जो अहले सुन्नत वल जमात के मसालिक कहलाते हैं, हाँ, उनके किसी आलिम से पूछिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अगर कोई सुन्नत ना माने या उसको हकीर समझे तो क्या होगा। हनफी, शाफई, मालिकी, हम्बली, अहले हदीस के साथ ये लोग भी यही कहेंगे कि ये कुफ्र की हद तक बात जा सकती है, कोई नबी की सुन्नत को हकीर और हल्का समझे, अरे ये बेकार बात, हकीर समझना ये कुफ्र तक बात जा सकती है, ये अकीदे से मुतालिक बात है। फी नफ से ही आप उसको सुन्नत मान रहे हैं और किसी वजह से छूट रही है तो फिर अलग बहस है, कोताही कर रहे हैं, गफलत बरत रहे हैं तो गुनहगार हो सकते हैं,
ये कम दर्जे की बात है, लेकिन उसका इनकार करें या उसको हकीर समझें, उसकी बेइज्जती करें, तो ये बात कुफ्र तक पहुंच सकती है। ये बहुत अच्छी तरीके से जहन में उतार लेना चाहिए। लिहाजा अब इन थोड़ी सी तफसीलात के बाद हम जब शरीयत के इस्तेलाह में अकीदे का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यहाँ अकीदे से मुराद अल ईमानुल जाज़िम बिल्लाह तआला व बिमा यजिबु लहु मिन तौहीद वल ईमानु बिमलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल क़द्र खैरिही व शर्रिही وبما يتفرع عن هذه الاصول ويلحق بها مما هو من اصول الدين। ये अकीदे की तारीफ की है, जिसे हमारे नौजवानों को अगर शायद जमीयत के लोगों ने तय किया है कि आइंदा दुरुस्त से इनको कुछ किताब व कलम दिया जाएगा, तो बाज़ चीज़ें नोट करनी चाहिए। तो यहाँ अकीदे से मुराद है अल्लाह तबारक व तआला पर पुख्ता यकीन रखना और तौहीद से मुतालिक जो उमूर अल्लाह के बारे में ज़रूरी हैं उन पर पुख्ता यकीन रखना, अल्लाह पर कि अल्लाह है, फिर अल्लाह तबारक व तआला से मुतालिक, अल्लाह की तौहीद से मुतालिक, उसके अस्मा व सिफात, रुबूबियत, उलूहियत सब आ गए इसमें, इस लफ्ज़ में बहुत मुख्तसर से लफ्ज़ में तारीफ उमूमन होती है और बहुत सा माना सिमटा हुआ होता है। तो अल्लाह की तौहीद से मुतालिक जितने उमूर हैं और ज़ात व सिफात से मुतालिक उन पर पुख्ता यकीन करना, हाँ, और फरिश्तों पर ईमान रखना, किताबों पर ईमान रखना, अल्लाह की किताबें जो अल्लाह ने नाजिल फरमाई है, कौन सी किताबें हैं, क्या हैं, फरिश्तों से मुतालिक क्या तफसील है, ये उन पर आगे बहसों में तफसीलात आएगी। हाँ, उसके अल्लाह के रसूलों पर ईमान लाना, रसूलों पर कैसे ईमान लाना इसकी तफसील भी आएगी, पिछले अंबिया और रसूलों को जिनका नाम लिया गया है नाम के साथ, जिनका नाम नहीं लिया गया उनको बग़ैर नाम के साथ। अभी हमारे यहाँ एक साहब का बयान आया कि राम भी जो है वो हमारे यहाँ अल्लाह ताला ने 1,24,000 अंबिया भेजे, हालांकि ये रिवायत सही नहीं है, ज़ोफ है इसमें, लेकिन हमारे यहाँ मशहूर है मुसलमानों में, अगर मान भी लिया जाए तो ये कहना कि राम रसूल थे, कृष्ण रसूल थे, कुछ लोग कहते हैं गौतम बुद्ध रसूल थे, ये बिल्कुल गैर मोहतात और गैर साबित शुदा अहले इस्लाम के अकीदे के उसूलों के ख़िलाफ़ बात है। ये हमारे अकीदे से मुतालिक है, किसी के अच्छे बुरे लगे की बुनियाद पर हम नहीं, सियासी तौर पर ये बयान नहीं देंगे कि फला को भी हम नबी मान लेवें, ये कोई हमारा अकीदे का मामला खुद इख्तियारी या पसंद और नापसंद का नहीं है। अभी आगे अकीदे के उसूल आ रहे हैं कि इसकी बुनियाद कुरान और हदीस है। अब हजरत कुछ हजरात जो है लोगों को खुश करने के लिए जमहूरी माहौल में अपने मकासद को हासिल करने के लिए ऐसे उल्टे सीधे बयान देते हैं, इन्होंने उल्टे सीधे बयान तो दे दिए, लेकिन हिंदुस्तान के जो आम अफराद हैं जो फला को बयान देने वाले को आलिम और बड़ा आलिम समझ रहे हैं, वो ये बात फिर आवाम में बयान करते हैं, उसको मानकर लोगों में बयान करते हैं गैर मुस्लिमों में कि भाई हम भी राम को जो है पैगंबर मानते हैं। क्यों माने हम किसी को, अगरचे वो ईमान बिर रिसाला से मुतालिक है, लेकिन चूंकि एक बयान आया है उस तनाजुर में मैं इसकी थोड़ी सी वजाहत कर रहा हूँ कि रसूलों पर ईमान रखना, तो उस ज़िम्न में हमारा तरीक़ाकार क्या है, जिन रसूलों का अंबिया का नाम कुरान और हदीस ने बयान किया है हम उनको नाम के साथ जानते मानते हैं, जिनका नाम नहीं लिया है उनको नाम से नहीं मानते, ये कहते हैं कि अल्लाह ने जितने अंबिया रसूल भेजे सब पर हमारा ईमान है। अब अगर कोई नया नाम कोई पेश करता है, हो सकता है वो नबी हो सकता है वो नबी ना हो, तो चूँकि हमारे पास दलील नहीं है इसलिए हम उसको नहीं कह सकते, और कहना जायज़ भी नहीं है कि फ़लाँ नबी होगा सिर्फ इस बुनियाद पर कि फला यहाँ के लोग उसे मानते हैं बड़ा। और जहाँ तक राम की बात है, हिंदुस्तान में जो अहले इल्म है खुद हिंदू मज़हब के मानने वाले मुहक्किकीन ये कहते हैं कि राम जो है कोई हकीकी किरदार और इंसान या शख्सियत गुजरी ही नहीं है। ये क्या नाम था उस रामायण के लिखने वाले का, कालिदास, कालिदास, और बोलते हैं उसके अलावा भी रामायण है जो डाकू था, फिर उसने जो है अपनी इस्लाह की तौबा की उनके एतबार से जो कहानी है, हाँ, और फिर उसने ये किताब लिखी, और ये किताब उसने तसव्वुराती बुनियाद पर लिखी थी, हिंदी में जिसको काल्पनिक कहते हैं, तसव्वुर की बुनियाद पर उसने ये किताब लिखी एक कहानी, और राम को उसमें नेकी का किरदार, रावण को बुराई के किरदार के तौर पर पेश किया, और इस कहानी से उसका मकसद था कि बुराई और नेकी की जंग में नेकी गालिब आती है ये बताना था। जब उसका तर्जुमा हिंदी में वाल्मीकि ने लिखी थी और कालिदास ने उसका तर्जुमा किया, जब कालिदास ने इसका हिंदी में तर्जुमा किया इस किताब का रामायण का, तो मुहक्किकीन ने कहा कि उसने इसमें मज़ीद तब्दीली कर दी, इजाफा कर दिया और गुलू से काम लिया,
राम को एक इंसान, अच्छे इंसान, जो क्या नाम है वाल्मीकि की रामायण में एक अच्छा इंसान था राम, कालिदास ने अपनी किताब में अपने तर्जुमे में उसको एक देवता का मकाम दे दिया। आज भी हिंदुओं के बड़े मुहक्किकीन का ये कहना है कि राम पैदा ही नहीं हुआ, ये तसव्वुराती किरदार है, हकीकत में था ही नहीं। जब सेतु समुंदरम राम के नाम से जो बताया जाता है, इसकी बहस चली गुज़िश्ता कुछ दिनों पहले, इस हुकूमत से पहले वाली हुकूमत में, श्रीलंका और उसके दरमियान बहरे हिंद में कुछ पहाड़ियां हैं, पत्थर हैं, तो उसकी वजह से वहां से पानी के जहाज़ नहीं गुजरते। हुकूमत के पास तजवीज़ आई और उसने फैसला किया, तमिलनाडु की हुकूमत ने, कि हम समुंदर के उन पत्थरों को तोड़ के जो है यहाँ जहाज़ों की गुजरगाह बना दें, बंदरगाह बना दें। तो बहुत सारे ऐसे जहाज़ जो लंबा फासला तय करके कुछ रास्ते तय करते हैं, सामान बरदार जहाज़, वो यहाँ बहरे हिंद से गुजरने लगेंगे और यहाँ से गुजरेंगे तो हमें जो है बहुत सारे टैक्स वसूली होगी। तो जब उन्होंने ये प्रोग्राम पेश किया तो यहाँ के कुछ फ़िरका परस्त लोगों ने ये शोर मचाया कि वो सेतु समंदरम है। जब राम जी रावण जाने लगे थे सीता को रावण से छुड़ाने के लिए, तो वो उनके दो बंदरों ने, नील और नाल ने, जो बड़े बड़े चट्टान और पत्थर डाल के पुल बनाया था ताकि उस पर से गुजर के जो है वो श्रीलंका चले जाएं और वहाँ से सीता को छुड़ा लें, 3 दिन ठहरे थे, वो लंबी तफसील है, मैं उस तफसील में नहीं जाना चाहता हूँ। तो उन लोगों ने जब ये मुतालबा किया कि नहीं, ये सेतु समंदरम है, पंडित रामचंद्र जी की अलामत है, तो हम इस बुनियाद पर इन चट्टानों को पानी से तोड़ने नहीं देंगे, तो उस वक्त के जो वहाँ के वज़ीर आला थे तमिलनाडु के, उन्होंने दावा और चैलेंज किया, मुनाजरे का चैलेंज किया कि अगर कोई शख्स से इस बात पर मुझसे बहस करना चाहता है तो मैं उसे चैलेंज करता हूँ, ये साबित कर दे कि राम था। मैं ये मानता हूँ कि राम पैदा ही नहीं हुआ, था ही नहीं, और इसके इल्मी दलायल से साबित करूँगा मैं, तारीखी और इल्मी दलायल से। लेकिन बात को गोलमोल कर दिया गया और बहुत सारे हिंदू ये कहते हैं बाबरी मस्जिद के केस में, जहाँ राम जन्मभूमि का झगड़ा है, अगर इस बहस को साबित कर देते, वो मान लेते, तो वही झगड़ा भी ख़त्म हो जाता कि जब राम थे ही नहीं तो पैदा कहाँ हुए। शायद इसीलिए वो मामला लपेट दिया गया और उसके बाद जो है उस पर कोई शोर नहीं हुआ। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो पिटीशन दाखिल की थी कोर्ट में, उसको भी वापस निकाल लिया कि ये बहस आगे बढ़ ना पाए। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, इस तफसील के जिक्र करके कोई बिला वजह मैंने जिक्र नहीं किया, ये जो हमारे एक मौलवी साहब ने अभी बयान दे दिया कि राम भी पैगंबर रहे होंगे, तो गोया अगर हम और आप पैगंबर मान लें तो अब उनको पैगंबर की हैसियत से उनकी शख्सियत पर ईमान लाना, पैगंबराना एहतराम और अदब जो इस्लामी आदाब और अकायद की बुनियाद पर तय शुदा हैं, उसे इख्तियार करना हमारे और आपके लिए लाजिम होगा। एक ऐसा शख्स जिसके बारे में ख़ुद उनके मजहब के मानने वालों के यहाँ ये इख्तलाफ मौजूद है कि वो पैदा हुआ कि नहीं हुआ, एक मुसलमान आलिम दीन ये कहे कि वो जो है वो पैगंबर थे या रहे होंगे, ये इंतहाई गैर मोहतात बात है। और मैं इसको मानता हूँ कि ये इस्लाम के बुनियादी अकीदे की बुनियादों से जहालत का नतीजा है। ये आज हम और आप बैठे हुए ये जो छोटी मोटी बात पढ़ रहे हैं ना, हो सकता है मैं जिस अंदाज में आप हजरात से पूछना चाहता था कि ये जो बहसें मैं कर रहा हूँ, ये इब्तिदा की कुछ उसूली बहसें हैं, मदखल दरवाजे के तौर पर। मदखल के तौर पे जो जिक्र कर रहा हूँ, ये थोड़ी उसूली किस्म की गुफ्तगू है। तो ये उसूली बहसें उमूमन आम आदमी को या बाज़ बच्चों को, तलबा को भी खुश्क महसूस होती है, इसमें दिलचस्पी मालूम नहीं होती। वाक़यात में जिसमें ज़रा जोशीली जज्बाती बातें हों, वो सुनने में लोगों को मज़ा आता है, अजीब व गरीब बातें हैं। उसूली बातें आम तौर से लोग खुश्क समझते हैं और इसमें दिलचस्पी बज़ाहिर कम होती है, लेकिन हकीकत में ऐसी उसूली बातों की बुनियाद पर ही आदमी इल्म वाला कहलाता है। उसूल और ज़वाबित को ज़्यादा से ज़्यादा जहन और दिमाग में रखिए। जब आप उसूल समझेंगे तो किसी उल्टी सीधी दलील या इस्तेदलाल से आप भटकेंगे नहीं। अभी मैंने यही जो मिसाल दी कि एक मुल्कगीर सतह में मशहूर शख्सियत है मौलाना सलमान साहब, और अखबार में उनका मजमून उनके नाम और फ़ोटो के साथ छप रहा है आज पूरे मुल्क में कि राम जो है पैगंबर रहे होंगे। तो मुझे बताइए कि अगर उसूल से हम वाकिफ ना हो, जो लोग
जिनको ये मौका नहीं मिला कि ये उसूल जाने पढ़ें या सुने उलमा से, और हमारे यहाँ ये पढ़ा पढ़ाया भी नहीं जाता, इस पर तवज्जो भी नहीं दी जाती। बेसनद वाक़यात और किस्से कहानियों का मिजाज बना हुआ है हिंदुस्तान में। अब ऐसे में उलमा से अकीदत होती है, हर आलिम का मकतब फ़िक्र और मसलक के अतबार से लोगों का अपना हल्का है। हमारे आलिम ने कह दिया तो बस उसकी कोई ना कोई बुनियाद होगी, सही गलत की उसूल को जाने बगैर उसका दिफा करना लोग शुरू कर देते हैं। तो मुझे बताइए कि थोड़ी देर के लिए मैंने अभी जो उसूल थोड़ा सा बयान किया अहले सुन्नत वल जमात का, और उसकी बुनियाद पर किसी ऐसे इंसान को, कितनी भी बड़ी शख्सियत हो जिसके बारे में कुरान और हदीस का सबूत नहीं है कि वो नबी है, हम उसको नबी नहीं मान सकते नाम के साथ। अभी तो ये आगे की बात है कि राम का मामला क्या है। एक उमूमी उसूल यह है कि जिसका जिक्र नहीं है हम नहीं मान सकते, जायज़ ही नहीं है। तो अब ऐसे इस उसूल को जानते हैं तो जो शख्स ये उसूल जानेगा वो ऐसे मौलाना लोगों की ऐसे गैर मोहतात सियासी किस्म के बयानात से धोखा खाएगा, नहीं खाएगा। लेकिन जो लोग नहीं जानते वो इसको मानेंगे और हो सकता है बहुत कुछ बयान करेंगे। ऐसे कुछ लोग गौतम बुद्ध के बारे में कहते हैं, जबकि उनकी जो शख्सियात का तारुफ हमें मिलता है उससे बिल्कुल साबित है कि वो शुरू में तो कहते हैं कि अल्लाह को या खुदा को, लफ्ज़ खुदा कह रहा हूँ, हाँ, इनको मानने वालों का मजाक उड़ाता था, अल्लाह को मानने वालों का मजाक उड़ाता था। अब उनके किरदार और उनकी शख्सियात के बारे में जो भी तफसीलात हैं उसमें इख्तलाफ भी है, दो ग्रुप हैं उनके यहाँ। एक कहते हैं कि वो खुदा को मानता था, एक कहते नहीं मानता था। हाँ, मानता था नहीं मानता था वो तफसील अपनी जगह, लेकिन क्या हम उनको नबी कह सकते हैं? जाहिर सी बात है जो मैंने उसूल बयान किया कि अगर कुरान और हदीस में नाम का जिक्र नहीं है तो हम उसको नहीं मानते। किसी किताब में, वैद में, फला में और फला में, किसी मजहबी किताब में किसी शख्सियत का तस्करा अच्छे ढंग से आ जाने से, उसके किरदार का अच्छा हो जाने से हम ये तो कह सकते हैं कि ठीक है वो अच्छी शख्सियत रहे होंगे, हम उनका एहतराम करते हैं। इस्लाम की ये तालीम है कि किसी भी ऐसी शख्सियत को जिसको किसी भी मजहब के लोग मोहतरम मानते हैं उसकी हम बेइज्जती ना करें, उनको गाली ना दें, उनको बुरा भला ना कहें, लेकिन हम उनको नबी मान लें इस्लामी एतबार से, इसके लिए ज़रूरी है कि दलील मौजूद हो। अगर दलील मौजूद नहीं है तो किसी भी शख्सियत के मुतालिक ये हम नहीं माना जाएगा। बहरहाल अकीदे की मैं तारीफ़ कर रहा था कि अकीदा, इस्लामी अकीदा इसे कहते हैं कि अल्लाह ताला को पर यकीन रखना और अल्लाह की तौहीद से मुतालिक जो कुछ वाजिब और ज़रूरी है उनको मानना, फरिश्तों पर ईमान लाना, अल्लाह की किताबों पर, अल्लाह के रसूलों पर, आखिरत के दिन पर और भली बुरी तकदीर पर ईमान रखना, और इन छः चीज़ों को जो मैंने पिछले दर्स में तस्करा किया था कि ये छः अकीदे की बुनियादें हैं, और कुरान और हदीस की बहुत सी दलीलों से ये बात साबित होती है। जैसे कि हदीस जिब्रील है और कुरान की बाज़ आयतें आमन और रसूल में चार या पांच चीज़ों का तस्करा है, और कुरान की दूसरी आयतों से दूसरी दो तीन चीज़ें, दो चीज़ें साबित होती हैं। तो छः बुनियादें हैं, इन छः बुनियादों को मानना ईमान की बुनियाद है, मुबादियात हैं। इन छः चीज़ों से जो फरा निकलती है, वबिमा यतफर्रअु अन हाज़िहिल उसूल, इन बुनियादों से जो चीज़ें फरा के तौर पर निकलती हैं, जैसे आदमी ने अल्लाह को माना तो अब अल्लाह की ज़ात व सिफ़ात से मुतालिक बहुत से ज़ैली मबाहिस हैं, अल्लाह का दीदार होना, अल्लाह तबारक व तआला के अफ़आल की कुछ तफसीलात, हाँ, अल्लाह तबारक व तआला के असमा व सिफ़ात से मुतालिक कुछ बातें, ये उसकी फ़ुरुआत हैं, असमा की भी बात आ गई, लेकिन उसके ज़िमनी कुछ बहसें हैं। फरिश्तों को हमने माना, फरिश्तों में से कौन कौन फरिश्ते, उसका नाम लिया गया है, बहुत से लोगों का नाम नहीं लिया गया है, कुछ की सिफात बयान की गई है, नाम वगैरह बयान नहीं किया गया है, और उनसे मुतालिक कुछ और मालूमात दी गई है। तो जो इससे निकलती हैं वो बहसें, और जो इन उसूलों से मिलने वाली चीज़ें हैं उन तमाम चीज़ों पर यकीन रखना ये अकीदा कहलाता है इस्तिलाह शरीयत में। ये अकीदे से का माना और मफहूम हुआ। अब अकीदे से मुतालिक जब हम बहस करते हैं तो बार बार एक इस्तेलाह आती है, क्या आप लोगों को ये चीज़ें बुरी लग रही हैं, मतलब फ़ायदेमंद लग रही है, बहस जारी रखो। अल्हम्दुलिल्लाह, तो बार बार एक इस्तेलाह इस्तेमाल होती है, अहले सुन्ना वल जमा, हम जो अकीदा मान रहे हैं तो किसका अकीदा है? अहले सुन्नत वल जमात का, आम तौर से मुसलमान का कहा जाए। तो अभी ये एक बहस है कि अहले सुन्नत वल जमात की इस्तेलाह कहाँ से निकली, ये कोई फ़िरका वाराना नाम नहीं है बल्कि ये एक इस्तेलाह है। हाँ, और ख़ास तौर से इसका तारीख़ी पस मंज़र आप जानते होंगे कि जब बिदात शुरू हुई अकीदे में ख़ास तौर से, तो उसके मुकाबले में जो लोग कुरान और हदीस को मानने वाले थे उन अहले बिदत के मुकाबले में ये अहले सुन्नत कहलाए। तो ये एक ज़रूरत भी थी
اور پھر قرآن و حدیث کے نصوص سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو حدیث، سنت، قرآن اور صحابہ کے طریقے کو اختیار کرنے کی تعلیم دی، حکم دیا۔ لہٰذا جب کوئی آدمی کہتا ہے اہل السنہ والجماعت، تو گویا ان احکامات کی پیروی کرتے ہوئے اس کو اختیار کیا گیا ہے۔ تو اب اہل السنہ والجماعت جو کہا جاتا ہے، اس سے مراد کیا ہے، کون لوگ ہیں؟ تو اس میں پہلے تین لفظ ہیں۔ پہلا ہم سنت کی تعریف لیتے ہیں، السنہ، ایک اہل ہے، ایک السنہ ہے، ایک الجماعت۔ تو سنت، اس کے معنی ہوتا ہے طریقہ، سیرت، اچھی ہو یا بری، سیرت ہو یا طریقہ ہو، اچھا ہو یا برا ہو۔ سنت کا لفظ بعض معنی میں قرآن میں بھی استعمال ہوا ہے، وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، ہاں، کہ تم اللہ کی سنت میں تبدیلی نہیں پاؤ گے۔ ہاں، سنت کا معنی قانون، دستور، طریقہ، یہ کیا جاتا ہے۔ قرآن حدیثوں میں لفظ سنت اور سنت سے بننے والے بہت سے الفاظ، یعنی مشتقات، جس کو عربی میں کہتے ہیں سنن یا سنو، مسنون، ہاں، اور یہ الفاظ اس قسم کے قرآن و حدیثوں میں بہت ساری جگہوں پر استعمال ہوئے ہیں۔ عام طور سے اس کا بنیادی طور سے معنی ہوتا ہے طریقہ، سیرت، راستہ، وہ اچھا ہو یا برا ہو۔ حدیث میں، اصطلاح میں علماء نے سنت کے کئی معنی کیے ہیں۔ اب اس میں کچھ کچھ فن کے علماء میں فرق ہوتا ہے، جیسے فقہ ہیں ہمارے ہاں تو علم فقہ کے جاننے والے، نحویین علم نحو کے جاننے والے، اور اسی طرح محدثین قرآن و حدیث کو جاننے والے۔ تو یہ ان لوگوں کی اصطلاحات میں آپ ایک ہی لفظ کے الگ الگ چیزیں تشریحات میں فرق دیکھیں گے۔ لہذا ہم یہاں جو بحث کر رہے ہیں، محدثین اور علماء عقیدہ کے نزدیک سنت کا مطلب کیا ہوتا ہے، تو سنت کا جو اصطلاحی معنی ہوتا ہے ہمارے نزدیک جو اہم ہے اور اس بحث سے متعلق ہے، وہ معنی سنت کا جو محدثین اور علماء عقیدہ اختیار کرتے ہیں، اس سے مراد اصطلاحاً کہتے ہیں کہ سنت محدثین کے نزدیک تطلق علی ما اضیفہ الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم من قولہ و فعلہ و تقریرہ فہی مرادفۃ للحدیث، کہ سنت کہتے ہیں وہ چیز جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مضاف کیا گیا ہو، یعنی نسبت کی گئی ہو، آپ کے وہ چاہے آپ کا قول ہو، یعنی آپ نے زبان سے کہا ہو، یا فعل ہو، یعنی آپ کا عمل رہا ہو، یا تقریر ہو، یعنی آپ کے سامنے کوئی عمل کیا اور آپ نے اس کو برقرار رکھا۔ تقریر معنی برقرار رکھنا۔ نبی کے سامنے، یہ بات اصولاً سب کے نزدیک مسلم ہے کہ ایسا ممکن نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی کام کیا جائے، وہ کام غلط ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر نہ ٹوکے، اس سے منع نہ کرے۔ اگر غلط ہے تو آپ ضرور ٹوکیں گے۔ اسی لیے تمام علماء کے نزدیک، مسلمانوں کے نزدیک یہ اصول بن گیا کہ اگر ایک آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی کام کیا ہے، آپ نے اسے دیکھا اور آپ نے کوئی بات نہیں کہی، خاموشی اختیار کی، تو اس کا مطلب وہ کام صحیح ہے۔ اس لیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے آپ نے فرمایا، جو فعل ہے جو آپ نے کیا، جو تقریر ہے یعنی آپ کے سامنے کیا گیا اور آپ خاموش رہے، یہ سنت ہے محدثین کے نزدیک۔ اور سنت کا یہ جو تشریح یا معنی کیا گیا، یہ حدیث کے مترادف ہے، یعنی یہی معنی، یہی تشریح حدیث کی جاتی ہے۔ کچھ لوگ حدیث اور سنت میں فرق کرتے ہیں، ابھی ہمارے یہاں تقلیدی گروہ خاص طور سے، کہ حدیث وہ ہے جو صرف قول فعل نقل ہو جائے، اور سنت وہ ہے جس کو آپ نے اصول کے طور پر ہمیشہ تاکید کے ساتھ عمل کیا، اس قسم کی تشریحات کر کے دونوں میں فرق کرتے ہیں۔ لیکن راجے بات اور صحیح بات یہی ہے کہ سنت اور حدیث دونوں مترادف ہیں۔ اس لیے جب ہم یہ کہیں کہ اہل السنہ، سنت والے، تو وہی یہ معنی ہو گیا کہ اہل الحدیث۔ اہل سنت اور اہل الحدیث میں کوئی فرق نہیں ہوا۔ تو بہرحال سنت کا معنی یہ ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول، فعل اور تقریر جو آپ کی طرف منسوب ہو، آپ سے ثابت ہو۔ دوسرا یہ کہ قدیم اور جدید علماء کے نزدیک سنت جو ہے، لفظ سنت جب بولا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے قرآن اور حدیث کی موافقت۔ جب کہا جاتا ہے نا کہ یہ سنت ہے، یہی سنت ہے یا یہ سنت ہے، یہ اچھی طرح دماغ میں رکھیے۔ بعض مرتبہ ہمارے یہاں کچھ بحثیں ہوتی ہیں کہ فلاں کام سنت ہے یا واجب ہے۔ اب جیسے حدیث میں اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ نے کہا کہ یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے، تو وہاں سنت کا معنی وہ نہیں ہوتا جو ہمارے یہاں بعد میں فقہ نے تعریف کی کہ ایک فرض اور واجب ہے، اس سے کم درجے کی چیز ہے جس پر اللہ کے رسول یا قرآن نے حکم دیا لیکن تاکید نہیں کی، تو وہ یا فرض سے کم درجے کا ہے، مطالبہ کیا، تو وہ سنت ہے، تطوع ہے۔ یہ جو فرق کیا گیا، بات کی اصطلاحات ہیں جو قرآن و حدیث کی روشنی میں لی گئی ہے، ہم اس سے اختلاف نہیں کر رہے ہیں،
लेकिन जब सुन्नत का उमूमी लफ्ज़ बोला जाता है तो कदीम व जदीद उलमा के नज़दीक उसका एक माना उमूमी माना ये होता है, ये काम सुन्नत है इसका मतलब कुरान और हदीस के मुताबिक, कुरान और हदीस के मुआफिक है। हाँ, ये अलग बात है कि इसका ज़्यादातर, ये हमारे जो अरब आलिम लिख रहे हैं, ये कुवैत के अफगानी हैं, कुवैत में रहते हैं, इन्होंने जो बात बयान की है ये अरबी माहौल के अतबार से कि सुन्नत के लफ्ज़ का इस्तेमाल गालिब तौर पे अकीदे के मामलात में होने लगा। हमारे यहाँ हिंदुस्तान में अगर आप किसी काम को कहें कि ये सुन्नत है तो उमूमन अकीदे या उसूल दीन के मामले में उसको नहीं समझा जाएगा। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि लफ्ज़ सुन्नत के इस्तेमाल का गलबा अकीदे के लिए होने लगा और हमारे उलमाए सलफ़ में, यही अभी आप और हम कई किताबों का नाम, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह की एक किताब का नाम है अस्सुन्ना, किताबुस्सुन्ना, नाम ही है अस्सुन्ना। अब सुन्नत का नाम सुनने के बाद हमारे दिमाग में क्या आता है कि सुन्नत, इमाम अहमद ने उस किताब में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल फेल तकरीर को बयान किया होगा। जी हाँ, सुन्नत का माना तो यही है कि नबी की तरीक़े को बयान किया जाए, लेकिन उसमें आपको सिर्फ अकीदे की बहस मिलेगी। जिन लोगों ने सुन्ना में गलत अकीदा इख्तियार किया, इमाम अहमद बिन हम्बल ने उसमें उसका रद्द किया है और सुन्नत के नाम पर अकीदे के बबाहिस को कुरान और हदीस से साबित किया है। यानी इमाम अहमद बिन हम्बल और उलमाए सलफ़ के नज़दीक अकीदा सुन्नत का माना और सुन्नत अकीदे के माना में इस्तेमाल हो रहा है कि ये वो चीज़ है जो कुरान और हदीस के मुताबिक है जिसे हम मानते हैं। यह सिर्फ इमाम अहमद बिन हम्बल की किताब नहीं है, इमाम अबू इब्न अबू आसिम की एक किताब है, अक्सर उसका हवाला आप सुनते रहते हैं, किताबुस्सुन्ना इब्न अबी आसिम। इसी तरह इमाम इब्न खुज़ैमा की एक किताब है अस्सुन्ना, और कई मुहद्दिसीन सलफ़ की किताबों का नाम किताबुस्सुन्ना है और उन किताबों में अकीदे के मबाहिस बयान किए गए हैं। तो सुन्नत का लफ्ज़ जो है ज़्यादातर अकीदे के माना में इस्तेमाल होने लगा। और यहाँ साहिब किताब ने लिखा कि अहले सुन्नत वल जमात के जिन लोगों ने अस्सुन्ना के नाम से किताबें लिखी उनका मकसद यही माना होता था। और अक्सर सलफ़ के नज़दीक सुन्नत का मतलब होता है अल्लाह के किताब और अल्लाह ताला की किताब और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की सुन्नत के मुआफिक होना, सवाअन फ़ी उमूर एतिकादात अव इबादात, चाहे वो अकीदे के बहसें हों या इबादत की बहसें हों। उलमाए सलफ़, सहाबा और ये उलमाए सलफ़ और खलफ के नज़दीक सुन्नत का माना यह है कि अकीदा हो या इबादत, अगर कुरान और हदीस के मुआफिक है कोई बात, कुरान और हदीस के अकीदे में और इबादत में, देखिए ये दोनों चीज़ें अभी आगे उसूल की आ रही है कि ये अहले इस्लाम के नज़दीक उसूलन तौकीफ़ी हैं, तौकीफ़ी है, उसका माना मैं आगे बयान करूँगा। तो इबादत में और अकीदे में अक्लो क्यास राय नहीं चलती, ये मुत्तफ़का फ़ैसला है अहले सुन्नत वल जमात का और कुरान व हदीस की दलीलों की बुनियाद पर है। तो इन दोनों उमूर में, इबादत में और अकीदे में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान और सहाबाए कराम के बताए हुए तरीक़े की मुआफ़क़त करना ये सुन्नत कहलाता है सलफ़ो खलफ़ के अकीदे में। और इस एतबार से सुन्नत इतलाकन, यानी जो अमूमी तौर से जब सुन्नत बोला गया तो इसके मुकाबले में बिदत आई, बिदत इसकी ज़िद हुई। अब जब ये कहा जाता है कि फ़लानुन अला सुन्ना, फ़लाँ आदमी सुन्नत पर है, तो इसका मतलब ये होता है कि उसके आमाल कुरान व हदीस के मुआफिक हैं, वो सुन्नत है। और इख्तिसार के साथ ये भी कहा जाता है इन्नहु हाउलाए अस्सुन्ना, ये लोग अस्सुन्ना है यानी अहले सुन्नत है, सुन्नत पर है। और आम इस्तेलाह में शियों के मुकाबले में सुन्ना कहा जाता है सुन्नियों को, अहले सुन्नत वल जमात को। वयुकालु फलानुन अलल बिदा, और ये कहा जाता है कि फ़लाँ बिदत पर है, तो इसका मतलब ये होता है कि उसका अमल या अकीदा, उसके इस दीनी मामलात जो हैं वो कुरान हदीस के या दोनों में से किसी एक के ख़िलाफ़ है, कुरान हदीस या दोनों के किसी एक के ख़िलाफ़ है। और इसी में एक जुमला बढ़ा लीजिए कि सहाबाए कराम के मुत्तफ़का तरीक़े के ख़िलाफ़ है, वो चीज़ जो सहाबाए कराम के अमल एतिकाद से साबित है, इबादत से साबित है, उससे हटकर अगर कोई चीज़ करता है कोई आदमी, तो ये बिदत होगी, क्योंकि सहाबाए कराम का हर अमल कुरान और हदीस के मुआफिक हुआ था होता है। ये मुतलकन जब इस्तेमाल होता है तो सुन्नत का माना उमूमी तौर से यही होता है बिदत के मुकाबले में। अलजमा, अलजमा एक लफ्ज़ है, अहले सुन्ना वल जमा,
तो अब जमात से क्या मतलब? हमारे लिए ये कोई मुश्किल या गैर मानूस लफ्ज़ नहीं है, जमात हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। तो अलजमा अहलुस सुन्ना वल जमा, ये लफ्ज़ अलजमा कुरान हदीस में, वो हदीस बहुत मशहूर है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहूद व नसारा के 72 फ़िरक़े हुए, मेरी उम्मत के 73 होंगे, सारे के सारे कुल्लुहा फिन्नार इल्ला मिल्लत वाहिदा, सिवाय एक मिल्लत के सब जहन्नम में जाएंगे सिवाय एक मिल्लत के। वो कौन होगी? तो बाज़ हदीसों में ये अल्फाज है वही अलजमा, ये वो है जो अलजमात है, वो मुसलमानों का वो तबका जो अलजमात कहलाने का मुस्तहिक है या जिस पर अलजमात का इतलाक होगा वो जन्नती है, वो जन्नत के रास्ते पे है या अहले हक है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। अब वो अलजमा का मतलब क्या? जमात का मतलब जमुश है किसी चीज़ को इकट्ठा, चीज़ को इकट्ठा करना, जमुल मुतफरिक बिखरी हुई चीज़ों को इकट्ठा करना। और जमात का लफ्ज़ फ़िरक़े के ज़िद है, वला तफर्रक को बोला जाता है, फ़िरका फ़िरका ना बन जाओ, वअतसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअ, सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को पकड़ो, वला तफर्रक और फ़िरका फ़िरका ना बन जाओ। तो फ़िरक़े की ज़िद अलजमा है, तो जो फ़िरका बंदी इख्तियार करेगा गोया वो जमात से कट गया, हट गया। तो अब जमात कौन है? जो कुरान व हदीस पर चलने वाले हैं, कुरान व हदीस पर इकट्ठा होने वाले हैं। कुरान व हदीस की रोशनी में जमात के मफहूम को जो बयान किया गया है उसकी रोशनी में अहले सुन्नत वल जमात ने अलजमात की जो तशरीह की है वो कई अलग अलग तशरीहात हैं, थोड़े से अल्फाज के फ़र्क हैं, लेकिन अहले इल्म ने कहा कि बुनियादी तौर पे नतीजे के तौर पर उनमें फ़र्क नहीं करते। हमारे सामने जो किताब है इसमें अहले सुन्ना वल जमा की में अलजमा की इस्तेलाह से मुतालिक जो उलमा के अकवाल हैं कि क्या मतलब है अलजमा का, 6 कौल नकल किया है साहिब किताब ने। उसमें पहला कौल यह है कि अहले इस्लाम में जो सवाद आज़म है, जो सवाद आज़म बड़ी तादाद, जो अहले इस्लाम का सवाद आज़म बड़ी तादाद। और दूसरा कौल है कि उलमाए मुज्तहिदीन का इजमा, उलमाए मुज्तहिदीन किसे कहते हैं? जिनके अंदर इज्तिहाद की सलाहियत हो। हमारे यहाँ अक्सर लोग कहते हैं ना फला मामले पे मुसलमानों का इजमा हो गया, और ख़ास तौर से अहले तकलीद जब उनके पास कुरान हदीस से किसी मामले की दलील नहीं मिलती तो वो ऐसा दावा करने में बहुत तेज़ी दिखाते हैं, तकलीद पर उलमा का इजमा हो गया, 22 रकअत तरावी पर इजमा हो गया। ये कोई मामूली दावा नहीं है। किसी ज़माने में जितने मुसलमानों के उलमा के मुज्तहिद उलमा हैं, एक ज़माने के सारे किसी मसले पर मुत्तफिक हो जाएं, सब पूरी दुनिया के आलिम इस पर मुत्तफिक है ये मालूम करना आसान नहीं है, और सबका एक ही मसले पर इत्तेफाक करना कोई आसान बात नहीं है। तो मुत्तफिक होना किसी मसले पर किन लोगों का? उलमाए मुज्तहिदीन का। अवाम का इत्तेफाक करना इजमा नहीं होता, अवाम और जाहिल लोग जिस चीज़ पर मुत्तफिक होते हैं वो रस्म व रिवाज कहला सकती है, उसे दीन में इजमा की हैसियत हासिल नहीं होती। किसी भी मामले में जब बोला जाएगा, तिब्बी मामले में बोला जाएगा कि इस बीमारी के बारे में ऐसा ऐसा ख्याल है, तमाम डॉक्टरों का इत्तेफाक है, तो माना जाएगा। अगर हम और आप बोले कि हम लोग सब मुत्तफिक है कि इस बीमारी में ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है तो हमारी बात मानी जाएगी क्या जो डॉक्टर नहीं है? जाहिर सी बात है कि किसी भी फ़न में इल्म में उन लोगों का इजमा या राय मानी जाती है जो उस फ़न के जानने वाले हैं। तो दूसरा कौल ये है कि जमात से मुराद वो है कि उलमाए मुज्तहिदीन का इत्तेफाक किसी मसले पे हो गया हो। तो जिस मसले पर उलमाए मुज्तहिदीन का इत्तेफाक है उसके बारे में कहा जाएगा कि ये जमात है। तीसरा कौल ये है कि ख़ास तौर पे जमात से मुराद सहाबाए कराम है। मैं ज़ाती तौर से ऐसा मानता हूँ कि ये जो कौल है सहाबाए कराम को जमात मानना, ये सबसे बेहतर कौल है। इसमें बहस की गुंजाइश है लेकिन मैं इसकी तशरीह करता हूँ कि जब हमने सहाबाए कराम को अलजमा कहा तो बकिया जितने अकवाल हैं वो खुद बखुद इसके ज़िम्न में आ जाते हैं, और साहिब किताब 6 को सही कह रहे हैं आगे चल के कि इन 6 में मानवी एतबार से जौहरी एतबार से टकराव नहीं है, क्योंकि सहाबाए कराम अलजमात हैं और सहाबाए कराम के तरीक़े पर चलने वाले तबे तबेईन फिर तबे तबेईन हैं वो भी अलजमात हैं,
और अल्लाह के रसूल सल्लम ने तीनों ज़माने के बारे में कहा कि मेरा ज़माना सबसे बेहतर है, मेरे ज़माने के लोग खैरुन्नास करनी, फुम्मल लदीना यलूनहुम, तो फिर मेरा ज़माना सहाबा करम, फिर जो बाद में है ताबेईन, फिर जो बाद में है तबे ताबेईन। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से तीनों ज़मानों की खैरियत और अच्छे होने की शहादत मौजूद है। ये तीनों ज़माना ज़बाने रिसालत से जब खैर है तो इस बुनियाद पर इन तीन ज़मानों में अगर लोगों ने इबादत और अकीदे में किसी मामले पर इत्तेफाक किया तो जाहिर सी बात है कि वो गलत नहीं हो सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मेरी उम्मत के लोग जो है वो किसी गुमराही पर इकट्ठा नहीं हो सकते। तो कोई भी किसी भी ज़माने में ख़ास तौर से इत्तेफाकों और ख़ास तौर से सहाबा ताबेईन तबे ताबेईन के ज़माने में, तो ये इस बात की दलील है कुरान और हदीस की रोशनी में कि यह मसला गलत नहीं हो सकता। लिहाजा जब वो सही है और सारे लोग उस पर मुत्तफिक हैं तो जो इत्तेफाक शुदा मसला है ये अलजमात कहलाया, और जिसने उसको इख्तियार किया वो अहलुल जमा है, या जमात का फ़र्द है या अहलुस सुन्ना वल जमा कहलाने का मुस्तहिक है। तो तीसरा कौल यह है कि ख़ास तौर पर सहाबा कराम अलजमात से मुराद हैं। चौथा कौल है कि अहले इस्लाम की जमात यानी पूरे मुसलमानों की जमात जब वो किसी मामले पर मुत्तफिक हो जाएं। अब यहाँ आलिम जाहिल अवाम खवास सब आ गए, तो अगर ऐसा भी है तो जब उलमा भी उसमें शामिल है तो उम्मत किसी दौर में उम्मत पूरी उम्मत किसी मसले पर अगर मुत्तफिक हो जा रही है तो जाहिर सी बात है कि वो अलजमात है। यहाँ ये मालूम हुआ कि अगर उम्मत के अंदर किसी मसले में कोई इख्तिलाफ नहीं है और कुछ एक दो लोग फिर उससे हटते हैं तो वो गुमराही का शिकार हैं, वो अलजमात से अलग है। पांचवा कौल ये है कि इससे मुराद जमातुल मुस्लिमीन है। कौन सी मुसलमानों की जमात? जब वो किसी खलीफा या अमीर के हाथ पर मुत्तफिक हो जाएँ और उस पर बैत कर ले, सारे लोग मान लें कि ये हमारा अमीर है, ये खलीफतुल मुस्लिमीन है, तो सारे मुसलमान जिस अमीर और खलीफा को मान लें तो उस खलीफा को मानने वाली अलजमात कहलाएगी, उसकी मुखालफत करने वाले बागी हैं, जमात से अलहदा हैं, अलग हैं। नंबर छः जमातुल हक के व अहलही, के हक वालों की जमात जो अहले हक हैं। आज मुसलमानों की जमातों में बहुत से फ़िरके गुरोह और न जाने क्या क्या हैं, तो अब अहले सुन्नत या अहले हक कौन होंगे, अलजमात कौन होगी? जो अहले हक हो, अहले हक हो उनका गुरोह। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला का कौल याद रखना चाहिए, हाँ, कि तुम जमात हो, अलैका बिल जमा, तुम पर जमात लाजिम है, और तुम जमात हो, व इन कुंत वहदका वल जमात हो मा काना अलल हक के अंतल जमा, कि मैं अल्फाज ताबीर भूल रहा हूँ अरबी की, कि तुम जमात हो, जमात कहलाने के चाहे तुम जब तक हक पर हो तुम जमात हो, चाहे अकेले हो। यानी एक आदमी, अब जैसे यहाँ मालेगांव शहर में बहुत सारे लोग हैं, बड़ी लंबी तादाद है मुसलमानों की, लेकिन किसी मसले में अगर एक आदमी, एक ही आदमी हो जो हक पर है, एक ही आदमी है जो हक पर है, बाकी सब लोग गलत चीज़ें इख्तियार किए हैं, कुरान हदीस के ख़िलाफ़ है, तो वो एक इंसान अकेला अलजमात है। इसी माना में कुछ लोगों ने कुरान की उस आयत की तशरीह फरमाई है, तफसीर की है, जिसमें अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उम्मत कहा, इन्ना इब्राहिमा काना उम्मा, इब्राहिम एक उम्मत थे। तो उसके कई माना किए गए हैं, उसमें से एक ये कि चूँकि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी कौम में, अपने दौर में तनहा हक पर थे, अकेले हक पर थे, इसलिए अकेले उम्मत थे। उम्मत का माना इमाम भी किया गया, जामेउल लिल खैर भी किया गया, और खैर की तरफ रहनुमाई करने वाला भी कहा गया, और एक माना यह कि उम्मत बमाना उम्मत है, इस माना में कि अगर अकेला इंसान पूरे माशरे में, समाज में, दुनिया में अगर हक पर है, सच पर है, तो वो अकेला एक उम्मत है, एक जमात है। तो इसी तरीके से जो लोग अहले हक हैं आज के ज़माने में, अभी लोग पूछेंगे जमात मुसलमानों की कहाँ है, ये एक बहस आती है कि ठीक है खलीफतुल मुस्लिमीन आज नहीं है तो हम किसके साथ रहें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था ना कि जब मुसलमानों में फ़िरके हो जाएं तो इन तमाम फ़िरकों से अलग, हज़रत हुज़ैफ़ा ने पूछा था कि हम क्या करें, तो कहा अलैका बि जमातिल मुस्लिमीन व इमामहुम। वो पाकिस्तान से मसूद अहमद बीएससी खड़े हुए कि हमारी जमात जमातुल मुस्लिमीन है। अल्लाह के रसूल ने यह नहीं कहा था कि एक ग्रुप आएगा जिसका नाम रहेगा जमातुल मुस्लिमीन, नहीं, जमातुल मुस्लिमीन से मुराद क्या थी, जो सहाबा कराम के ज़माने से जमातुल मुस्लिमीन का माना चला आ रहा था, और वो ये है कि वो जमात या गुरोह या अफराद जो कुरान और हदीस के मनहज को सहाबा के तरीक़े पर इख्तियार करते हैं। तो ऐसी जमात और गुरोह है तुम उसको लाजिम पकड़ना, उनका इमाम है उसको लाजिम पकड़ना। अब अगर इमाम नहीं है तो आपने कहा सारे फ़िरकों से अलग हो जाओ और तुम जो है दरख्तों के क्या है पहाड़ियों की चोटियों पे चले जाओ, जंगल बयाबा में चले जाओ, चाहे तुमको दरख्त की खालें और पत्ते चूस कर रहना पड़े। अब हमारे यहाँ लोग आज कहते हैं कि जमात नहीं है,
ठीक है खलीफतुल मुस्लिमीन वाली जमातें, लेकिन जो अहले हक हैं जिनके अकीदे इबादात से हमारा इत्तेफाक है, मनहज से इत्तेफाक है, वो अल जमात है, उससे जुड़ा रहना लाजमी है। तो आखिरी माना वही है कि जमातुल हक के व अहलहु के हक वालों की जमात और उसके अहल। तो आगे इन्होंने थोड़ी सी तशरीह ये की है कि अगरचे यहाँ अलजमात के कई माना बयान किए गए हैं बज़ाहिर इन छः अकवाल में, लेकिन अगर आप गौर से देखें तो मानवी और जौहरी तौर पे इनमें कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि जब आपने सहाबा कराम के तरीक़ों को मान लिया तो सहाबा कराम इस उम्मत के सवाद आज़म कहलाने के मुस्तहिक हैं। फिर सहाबा के जो शागिर ताबेइन तबे ताबेइन हैं, कुछ लोगों का ये भी कौल है कि सहाबा ताबेइन ये जमात हैं, एक कौल ये भी है कि सहाबा ताबेइन तबे ताबेइन, ये मैंने जिक्र कर दिया, यहाँ कौल के तौर पे उसका तस्करा नहीं है, लेकिन बाज़ किताबें में उसका भी तस्करा मिलता है, तो ये कोई टकराव नहीं हुआ। फिर तो बहरहाल ये जितने अकवाल हैं सब एक दूसरे के माना को अपने अंदर समेटे हुए हैं। अब अस-सुन्ना और अल-जमाअ का माना मैंने बयान किया, इख्तिसार सा पूरा मजमूआ बयान कर दें। इसमें जो लफ्ज़ है अहलुस-सुन्ना वल-जमाअ, तो अहल का क्या माना, ये लफ्ज़ हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, हाँ अहलुल्लाह अल्लाह वाले, अहल अहले हदीस हदीस वाले, तो अहल का अरबी में माना क्या होता है, जैसे कहा जाता है अहलुर रजुल, किताब में ही ये मिसाल दी हुई है कि आदमी के अहल, तो इसका मतलब होता है अखस्सुन्नासे बिही, वो लोग जो उस आदमी के ख़ास तरीन लोग होते हैं कहते हैं अहलुर रजुल, उस आदमी के अहल हैं। इसी तरीके से अहलुल बैत घर वाले, तो घर वाले कौन हैं, सुकानों जो घर के रहने वाले हैं, एक घर के रहने वाले। इसी तरह अहलुल इस्लाम, इस्लाम वाले, अहले इस्लाम जो लोग इस्लाम को मानते हैं वो कहीं भी रहते हो, तो इस्लाम को मानने वाले या इस्लाम वाले अहलुल इस्लाम हुए। मैं यदीन बही, अहल की तरह यहाँ किताब में नहीं दिया है, मैं एक वजाहत करूँ, आल का लफ्ज़ भी आता है आमतौर से ख़ानदान को, और इन दोनों में यही फ़र्क करते हैं, ख़ानदान और फ़िक्र के एतबार से भी जो मुत्तफ़िक हो उसको कहते हैं। तो आल का एक लफ्ज़ होता है आले मूसा आले फिरौन, आले फिरौन से कौन मुराद है, सिर्फ फिरौन के घर वाले नहीं, वो सारे लोग जो फिरौन के मज़हब पर थे, उसकी फ़िक्र और उसके तरीक़े पर थे, उसकी पैरवी करने वाले थे, वो सब आले फिरौन थे। इस बुनियाद पर बाज़ मरतबा जो हमारे यहाँ अरबी ज़बान में या हम दुआ में इस्तेमाल करते हैं अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना व आलिही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आल पर भी तू अपनी दरूद सलाम नाजिल फरमा, जब ये दुआ करते हैं तो आले रसूल जब बोला जाता है तो एक आम और मशहूर माना तो यही है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर और ख़ानदान के लोग यानी अहले बैत, और एक उमूमी माना इसका यह है कि आले रसूल से मुराद अल्लाह के रसूल सल्लम के ज़माने से लेकर क़यामत तक जितने लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे मुत्तबे फरमा बरदार और आपकी तालीमात को इखलास के साथ कबूल करने वाले हैं, आपकी सुन्नत पर चलने वाले हैं, वो सब के सब आले रसूल में दाखिल हैं। ये इस माना में कि वो उनके मनहज और तरीक़े पर चलने वाले हैं। तो अहले इस्लाम के ज़िम्न में ये बात मैंने वजाहत की, वो अहलुल मज़हब और किसी मज़हब के अहले मज़हब कहते हैं कि फ़लाँ अहले मज़हब ये कहते हैं, यानी उस मज़हब के मानने वाले उसके उसके फॉलोअर्स या मुतीन। वो अहलुल अम्र और अम्र हुक्म वाले, अम्र अरबी में हुक्म और हुकूमत को कहते हैं, तो अहलुल अम्र यानी मतलब हुक्काम वलात उमूर, उसी से बना अहलुस्सुन्ना वल जमाअ। अब जब हम कह रहे हैं अहलुस्सुन्ना वल जमाअ तो इसका मतलब क्या हुआ, अखस्सुन्ना से बिसुन्नत वल जमाअ व अक्सरहुम तमस्सुकम बिहा व इत्तिबाअन लहा कौलन व फ़िअलन व इतिक़ादन, कि वो लोग अहलुस्सुन्ना वल जमाअ से, अहलुस्सुन्ना से मुराद वो लोग जो सुन्नत को बतौर ख़ास सुन्नत वाले हैं और मजबूती से सुन्नत को पकड़ते हैं, हाँ उसी की इत्तेबा करते हैं, दूसरों के मुकाबले में सबसे ज़्यादा उस पर तमस्सुक करते हैं और उसकी इत्तेबा करते हैं, कौल में भी फेल में भी अकीदे में भी। नमाज पढ़ रहे हैं ये फेल है, इबादत कर रहे हैं दुआ और दावत दे रहे हैं ये कौल है, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जिक्र अस्कार कर रहे हैं ये कौल है, हाँ अकीदा अल्लाह के बारे में, अल्लाह के अस्मा सिफात के बारे में, तकदीर के बारे में, अल्लाह अर्श पर है कि मुस्तवी है या कुछ और है, ये जो मान रहे हैं
ये इतिकादन हुआ। तो अकीदे में, अमल में, कौल में सबसे ज़्यादा सुन्नत की मुआफ़त करने वाले जो लोग हैं वो अहलुस्सुन्नाह वल जमाआ हैं, उसके मुताबिक चलते हैं, यानी सुन्नत के मुताबिक चलते हैं और सुन्नत को उस तरीके से इख्तियार करते हैं जैसे सहाबाए कराम की जमात ने इख्तियार किया। इस एतबार से ये अहले सुन्नत वल जमात की इस्तिलाह का माना हुआ। और ये कौन है? वो सहाबा हैं, ताबईन हैं और एहसान के साथ उनकी इत्तबा करने वाले उलमाए मुज्तहिदीन हैं और वो सारे लोग जो किताब व सुन्नत के मनहज पर चलते हैं और जो इस मामले में उनकी इत्तबा करते हैं यहाँ तक कि अल्लाह तबारक तआला क़यामत तक क़यामत कायम करेगा। ये सारे लोग जो इस तरीके पे सहाबा ताबईन के तरीके पर कुरान और हदीस की तालीमात पर चलते हैं सही मनहज पर, वो अहले सुन्नत वल जमात हैं। ये मदखल के तौर पर साहिब किताब ने जिक्र किया और उसके बाद इन्होंने अहले सुन्नत वल जमात के अकीदे के 5 मोटे मोटे कायदे बयान किए हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि अब शायद वक्त ज़्यादा हो जाएगा, यहीं दर्स को हम समेट लेते हैं। मेरी ख्वाहिश थी कि इस दर्स में ये 5 उसूल भी बयान कर दिए जाते और अगले दर्स में अल ईमान बिल्लाह से जो असल बहस शुरू होती है उसको शुरू किया जाए, लेकिन वक्त काफ़ी हो गया है। मैं इसी पर इक्तफा करता हूँ अल्लाह ताला से दुआ करते हुए कि अल्लाह तबारक ताला हमको दीन की और ख़ास तौर से दीन की बुनियादों की सही फहम और शऊर अता फरमाएँ। यहाँ मैं ज़िमनन एक चीज़ जो इस किताब में नहीं दी गई है, जैसे मैंने तस्करा किया कि अकीदे का एक नाम अस्सुन्ना या मुतरादिफ़ के तौर पर हमारे उलमाए सलफ इख्तियार करते थे, अकीदे के लिए और भी कई लफ्ज़ इस्तेमाल किए जाते हैं, उसमें से 2 का मैं और जिक्र कर दूं ताकि आपके जहन में रहे। एक तो अभी हमारे बयान में जिक्र हुआ जिसका उसूलुद्दीन, उसूल दीन भी अकीदे को कहा जाता है, इल्म अकीदे को इल्म उसूल दीन भी कहा जाता है। इस नाम से किताबें भी हैं और कुरान और सलफ़ और खलफ़ की किताबों में जहाँ कहीं ये लफ्ज़ इस्तेमाल होगा कि उसूल दीन के मामले में ये बात ये कायदा है तो वहाँ उसूल दीन का मतलब होता है अकीदा, दीन की बुनियादें। जो अकीदे से मुतालिक बहसें हैं मैंने अभी अर्ज़ किया कि ये उसूल हैं, जड़ें हैं और उससे हट के जो कुछ भी है यहाँ तक के नमाज, रोज़ा, हज, सब उनको दीन का हिस्सा मानना अकीदा है, लेकिन वो आमाल की हैसियत से, अहकाम की हैसियत से वो अकीदे के मुकाबले में कम दर्जा रखते हैं, शाख और फरा की हैसियत रखते हैं। कोई चीज़ गैर अहम नहीं है, इसका ये मतलब नहीं है कि वो चीज़ें गैर अहम हैं, ये उसूल है और वो फुरू है तो उनका दर्जा कम हो गया, नहीं, लेकिन अकीदे उसूल के मुकाबले में फुरू की हैसियत और दर्जा कम है। और इसी बुनियाद पर जो पिछले दर्स में बात आई थी कि अगर उसूल सही नहीं है, अकीदा सही नहीं है तो आदमी की इबादतें कबूल नहीं होगी, आदमी का कोई भी अमल बेकार सा होगा और दीन उसका अल्लाह के यहाँ मोतबर नहीं होगा, तो हमारे आमाल का समरा, नतीजा, अजर व सवाब उसूल दीन की बुनियाद पर कायम होता है। इस्लाम की इमारत इन बुनियादों पर खड़ी होती है। तो एक उसूल दीन इसका एक नाम है, दूसरा अस्सुन्ना जैसा कि इसका तस्करा हो चुका, तीसरा एक है अल-फिक्हुल अकबर, फ़िक्हे अकबर। इमाम हनीफा रहमतुल्लाह के नाम से जो किताब जानी जाती है, मंसूब है, उस पर भी लोगों का इख्तिलाफ़ है। 11 सफ़े की का एक उनके शागिर्दों की तरफ से जो नकल शुदा उनके अकायद हैं उस पर मुश्तमिल जो वर्का है उसको इमाम हनीफा रहमतुल्लाह ने उसका नाम अल-फिक्हुल अकबर रखा। फ़िक्हे अकबर यानी बड़ी फ़िक्ह। फ़िक्ह का माना क्या होता है? सूझबूझ, समझ। और दीन में फ़िक्ह मतलब दीन की समझ। तो अकीदे को फ़िक्हे अकबर यानी बड़ी फ़िक्ह कह रहे हैं, इसका मतलब यह कि अकीदे से हटकर दीन के जो दूसरे मसाइल हैं, अहकाम हैं, इबादात हैं, वो फ़िक्हे असगर हैं, छोटी फ़िक्ह। इससे आप अकीदे की अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसका एक नाम ही रखा गया है अल-फिक्हुल अकबर। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि वो हमें फ़िक्हे अकबर और फ़िक्हे असगर दोनों का सही शऊर और इल्म अता फरमाएँ और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे और उसकी बरकत से अल्लाह तबारक ताला हमें दुनिया और आखिरत में अपने इनाम का मुस्तहिक बनाए और अपनी पकड़ फितनों और हर किस्म के अज़ाब से महफूज रखे। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाहा लि मूसा अल-मुस्लिमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद। मैं हाज़रीन से एक सवाल पूछना चाहता हूँ, जामिया के तलबा ताखिर से आए उनसे छोड़कर जिन लोगों से, कि क्या आप लोगों को, जैसे थोड़ी सी उसूली किस्म की बहस चली, क्या आप लोगों को ये दर्स मुफीद लग रहा है? जी आम तौर से हमारे यहाँ जिस तरह तकरीरों का और दुरुस का सिलसिला होता है ये थोड़ा सा उससे हट के है, इसमें कहीं कहीं उसूली बहसें आती है और अभी तो शुरुआत में थोड़ा सा ये 2 दर्स ऐसे ही चलेंगे, अब आज का हुआ और अगला दर्स, उसके बाद असल मबाहिस जो अल्लाह पर ईमान और रसूलों पर ईमान वाली बहस शुरू होगी तो वहाँ दुरुस के अतबार से भी काफ़ी बातें आ जाएगी। लेकिन ये उसूली बहसें, मैं जो लोग यहाँ हाजिर हैं
और उनको ऐसा महसूस हुआ कि कुछ खुश्क सी बात महसूस हो रही हो, उनसे ये गुजारिश करूँगा कि आप इस दर्स में या दुरूस में इस किस्म की बहसों को तवज्जो के साथ, तसलसल के साथ सुनेंगे तो अगले दिनों में जब असल बहसें आएगी, उसूली जो नतायज की बहसें आएगी, वहाँ आपको इन बहसों की अहमियत इफादियत का अंदाज़ा लगेगा कि ये बहुत अहमियत की चीज़ें हैं। मैं जामिया में पढ़ाने के दौरान तलबा से मुख्तलिफ मौक़ों पर यह कहा करता था कि आज आप देखिए कि बहुत सारे वसाइल अल्लाह ताला ने दे दिए हैं और कुरान व हदीस के तराजिम मुख्तलिफ किताबों के तर्जुमे आसानी से मिलते हैं उर्दू ज़बान में, या जो जिस ज़बान को जानने वाला है उसमें तर्जुमे मिल जाते हैं। आज बहुत से लोग जो हैं तर्जुमों को पढ़ के दर्स भी देते हैं, दर्स कुरान, दर्स हदीस। तो अब एक आलिम और एक जाहिल या आम आदमी अगर सिर्फ तर्जुमे को बुनियाद समझे तो तर्जुमा तो वो जाहिल आदमी भी पढ़ के एहसानुल बयान का तर्जुमा पढ़ के कुरान का की आयत का तर्जुमा कर दे रहा है, तर्जुमा उसका सही है। तो क्या उसका तर्जुमा सही होने से और एक आलिम दीन जिसने बाकायदा दीन का अरबी का उसूलों का इल्म हासिल किया और वो तर्जुमा कर रहा है, दोनों के तर्जुमे बराबर होंगे? बज़ाहिर ये भी हो सकता है कि वो जो रट कर तर्जुमा कर रहा है वो किसी अच्छे मुफस्सिर के या मुतरजिम के तर्जुमे को पढ़ा है तो उसका तर्जुमा आपको अल्फाज में ज़्यादा अच्छा लगे, और जो आलिम दीन कर रहा है उसका लफ्ज़ के अतबार से कुछ तब्दीली हो जाने से आपको कम अच्छा लगे। लेकिन एक आलिम दीन जो तर्जुमा कर रहा है वो उसके माना मफहूम और दिक्कत को गहराई को समझ के कर रहा है और ये रट के या उसका ज़ाहरी मफहूम कर रहा है। तो आलिम में और गैर आलिम में यानी जो इस मरतबे में फ़र्क करने वाली चीज़ है वो क्या है? वह है उसूलों का जानना, ज़बान का जानना और उसूलों का जानना। तो आम आदमी जो तर्जुमा पढ़ रहा है उसमें और एक आलिम या तालिब इल्म या जानकार आदमी जो तर्जुमा कर रहा है या पढ़ रहा है उसके दरमियान फ़र्क करने वाली एक बुनियादी चीज़ है उसूलों का जानना। और उसूलों की बात वो चाहे ग्रामर के उसूल हों, ज़बानदानी के, चाहे तफसीर के उसूल हों, चाहे हदीस के उसूल हों, चाहे अकीदे की उसूली बहसें हों, एक तो अकीदा है, एक अकीदे के उसूल है। तो उसूल हमेशा खुश्क होते हैं, उसको पढ़ने में आदमी को बल्कि तलबा को भी कभी कभी लगता है कि मज़ा नहीं आ रहा है। लेकिन ये चीज़ जिसमें मज़ा नहीं आता बज़ाहिर अगर उसी को आदमी गहराई से समझ कर पढ़ ले तो वो चीज़ें जिसमें मज़ा आता है उसमें सही और गलत की तमीज़ कायम होती है, आदमी आलिम और जाहिल में फ़र्क करने वाला बनता है। और बहुत सारी चीज़ें जो उसूल को ना जानने वाले सिर्फ तर्जुमा पढ़ने वाले गलती कर जाते हैं, वो उसूल के जानने वाले वो गलतियाँ नहीं करते। लिहाजा मैं गुजारिश करूँगा कि इस दर्स में जो लोग शरीक हो रहे हैं वो अगर तसलसल से शरीक होंगे तो इंशाअल्लाह इसका ज़्यादा फ़ायदा महसूस होगा। अल्लाह तबारक तआला हमें इल्म और खैर से नवाजे। ये ऐलान है कि यह खबर इंतहाई दुख के साथ दी जाती है कि इस्लामपुरा की मशहूर शख्सियत हमीदा पहलवान की साहब